हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू स्टूडेंट्स? आई होप यू ऑल आर फाइन एंड सेफ। सो स्टूडेंट्स, बिफोर वी स्टार्ट आवर इंग्लिश क्लास, लेट्स कम एंड रिसाइट अ पोएम विद मी। ओके, आई विल रिसाइट दिस पोएम विद एक्शन एंड यू विल ऑल्सो लर्न दिस पोएम विद एक्शंस। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। माय हाउस इज रेड, my house is red, a little house, a happy child I am, I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry। okay, repeat with me once again। my house is red, my house is red, a little house, a happy child I am, I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry। Next paragraph is, I have a tree, a green, green tree, I have a tree, a green, green tree, it shade me from the sun, it shade me from the sun, and under it I often sit when all my work has done, when all my work play is done। okay, so let's once again, now we will recite this whole poem with action and you will recite with me। okay, so let's start। my house is red, a little house, a happy child I am, I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry, I have a tree, a green, green tree, it to shade me from the sun, okay, and under it I often sit when all my play is done, when all my play is done। Once again, my house is red, a little house, a happy child I am, I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry, I have a tree, a green, green tree, to shade me from the sun, and under it I often sit when all my play is done, when all my play is done। okay students, so students this was your poem of English literature unit 1 and this is the topic of our poem A Happy Child। okay, so you will recite this poem, so that's why I recite this poem। Now you will recite, you will learn this poem with the action like I teach you। ठीक है, जिस तरह से मैंने आपको ये poem actions के साथ सिखाई है उसी तरह से आप इस poem को learn करेंगे। ठीक है students, अब है हम इस poem को read करेंगे। ठीक है, so one by one you will read with me, right? Okay students, so let's enjoy। A H A P P Y, so it will become, it will her, now we will learn these spellings in phonics, her a p e happy, c h I l d, c h च ई ल ड, चाइल्ड च आइल ड, चाइल्ड अ हैप्पी चाइल्ड, इट मीन्स कि एक बच्चा है जो खुश है। ठीक है, तो उसके इसलिए इसका पोम का नाम है हैप्पी चाइल्ड। सो नाउ एंजॉय दिस पोम। एम वाई म आई माई, एच ओ यू एस ई, ह House, house, is, I S is, R E D, R E D, red, my house is red, A L I T T L E,
L E T L little little H O U S E H house house a little house my house is red a little house it means my mera house means ghar is hai red means lal a ek लिटल का मतलब छोटा हाउस मीन्स घर ठीक है मेरा एक रेड कलर का द बॉय हैव अ हाउस दैट इज रेड इन कलर अ स्मॉल हाउस दैट इज रेड इन कलर मीन्स इस बच्चे के पास जो है एक छोटा घर है जिसका रंग जो है वो लाल है ठीक है देन अ एच ए पी पी वाई ह ए पी डबल पी वाई पी हैप्पी सी एच आई एल डी च आई ड चाइल्ड एम आई अ हैप्पी चाइल्ड एम आई मैं एक खुश मिजाज बच्चा हूँ खुश मिजाज मीन्स कि जो बच्चा हमेशा खुश रहता है मतलब बहुत रोता नहीं है परेशान नहीं करता है किसी को हमेशा खुश रहता है ठीक है देन आई एल ए यू जी एच ल आफ ए यू जी एच आफ लाफ ए एन डी ए न ड एंड पी एल ए वाई प ल ए वाई की साउंड आएगी ए प ल प्ल ए प्ले T H E D W H O L E hole D A Y day D A day L O N G L O G long on G L L O N on G says G L on G long ठीक है आई मैं लाफ हंसता हूँ एंड और प्ले खेलता हूँ द होल डे होल मीन्स पूरा डे मीन्स दिन पूरा दिन लॉन्ग मतलब पूरा दिन जो है मैं खेलता रहता हूँ लाफ एंड प्ले मतलब हंसता रहता हूँ और खेलता रहता हूँ आई एच ए आर डी एल वाई एच ए आर D L Y H A R hard D L Y glee hardly hardly E V E R ever ever C R Y K R I cry I hardly ever cry I hardly means बहुत कम ठीक है ever कभी भी cry रोना ठीक है मैं बहुत कम जो है रोता हूँ मैं मतलब ये बच्चा बोल रहा है कि मैं बहुत कम रोता हूँ ठीक है आई हार्डली क्राई हार्डली मीन्स बहुत कम एवर कभी भी क्राई मतलब रोना ठीक है मैं बहुत कम कभी भी जो है बहुत कम रोता हूँ ओके देन आई एच ए वी ई हैव अ टी आर डबल ई ट्री आई हैव अ ट्री I means मेरे have है a एक tree means पेड़ मेरे पास एक पेड़ है a g r double e n g r e n gr e n green g r double e n g r e जब students double e e होता है तो हम बड़ी e pronoun करते हैं e इस तरह से ठीक है ई न गर ईन ग्रीन ट टी आर डबल ई तो अब इसे कैसे पढ़ेंगे फोनिक्स में ट र ई ट्र ई ट्री राइट आई हैव अ ट्री अ ग्रीन ग्रीन ट्री मेरे पास एक हरा भरा ट्री पेड़ है ग्रीन ग्रीन मीन्स हरा भरा राइट यू कैन वॉच इन दिस पिक्चर ऑल्सो दिस इज द हैप्पी शी इज द हैप्पी चाइल्ड दिस इज हर हाउस ऑफ रेड कलर हाउस एंड शी हैज अ ट्री दैट ग्रीन ग्रीन ट्री
ओके देन टी ओ टू एस एच ए डी ई श एस एच मीन्स श ए ड शेड शेड एम ई मी एफ आर ओ एम फ र ओ म फर ओम फ्रॉम टी एच ई द एस यू एन स अ न सन टू शेड मी फ्रॉम द सन टू मतलब शेड मीन्स छाया मी मुझे फ्रॉम के द्वारा द सन सन से मतलब द चाइल्ड हैव ग्रीन ट्री एंड इट प्रोटेक्ट दिस चाइल्ड फ्रॉम द सन तो जो चाइल्ड है उसके पास जो ग्रीन ग्रीन ट्री है वो उसे क्या करता है सूरज की धूप से छाया देता है ठीक है तो वो आपने देखा है ना जब सूरज आता है सन आता है तो कितनी तेज धूप होती है और जब हमें गर्मी लगती है तो हम कहीं छाया में जाते हैं ठीक है तो इसी तरह से जो ये बच्चा है हैप्पी चाइल्ड है वो भी इस ग्रीन ग्रीन ट्री की शेड में मीन्स छाया में जाकर बैठ जाता है और वो उसे उसे सन से बचाता है टू शेड मी फ्रॉम द सन मतलब मुझे धूप में वो छाया देता है वो उसे धूप में छाया देता है ए एन डी एंड यू एन डी ई आर यू अ न ड र अंडर आई टी इट आई ओ एफ टी ई एन ऑफन एस आई टी स ई ट सिट एंड अंडर इट आई ऑफन सिट मीन्स अंडर एंड और अंडर मीन्स नीचे इट इसके आई मैं ऑफन हमेशा सिट मीन्स बैठना इसके नीचे जो वो ट्री है ये चाइल्ड बोल रहा है हैप्पी चाइल्ड इज सेइंग दैट दैट शी ही और शी दैट चाइल्ड सिट्स अंडर दिस ट्री ऑलवेज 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 दैट चाइल्ड सिट्स अंडर दिस ट्री मीन्स के वो बच्चा हमेशा इसके नीचे जाकर बैठ जाता है कब बैठ जाता है डब्ल्यू एच ई एन वेन ऑल ए डबल एल ऑल एम वाई माई पी एल ए वाई प्ले आई एस इज डी ओ एन ई ड न डन व एन वेन ऑल ऑल माई प्ले इज डन वो उस पेड़ के नीचे हमेशा उस पेड़ के नीचे जाके कैसे बैठता है ऑलवेज कैसे बैठता है जब वेन मीन्स जब ऑल सारा माई मेरा प्ले मीन्स खेल इज है डन हो जाता है जब वो सब कुछ खेल लेता है वेन ही फिनिश हिज प्ले देन ही वेंट एंड सिट अंडर दैट ट्री ठीक है जब वो पूरा अपना उस प्ले को अपने खेल को खत्म कर देता है और थक जाता है तो वो जाकर उस पेड़ की छाया में बैठ जाता है ओके स्टूडेंट्स सो दिस इज योर पोम वंस अगेन आई विल रीड इट माई हाउस इज रेड अ लिटल हाउस अ हैप्पी चाइल्ड एम आई ओके माई हाउस इज रेड अ लिटल हाउस अ हैप्पी A happy child am I. I laugh and play the whole day long. I hardly ever cry. I have a tree, a green, green tree to shade me from the sun. And under it I often sit. When all my play is done, okay? So now the summary of the poem is, there is a happy child in this poem, a happy child telling us how laughing and playing makes her happy. Because she is a girl, that's why I am saying her, okay? A happy child telling us how laughing and playing makes her happy. Means ये लड़की बता रही है कि किस तरह से हंसना और खेलना उसे खुश रखता है ठीक है That she is sharing her experience और her experience with us ठीक है कि उसे खेलने और
प्ले खेलने से और हंसने से कितनी खुशी मिलती है. देन द चाइल्ड ऑल्सो टॉक्स अबाउट अ स्मॉल रेड हाउस एंड अ ग्रीन ग्रीन ट्री अंडर विच द चाइल्ड सेट आफ्टर प्लेइंग. ठीक है, शी इज सेइंग अबाउट अ रेड हाउस, अबाउट हर रेड हाउस एंड अ ग्रीन ट्री एंड अ ग्रीन ट्री व्हेन शी ऑफन सिट्स. ठीक है, when she often sits when he finish her play. ठीक है, और इस जो ये green tree है इसके नीचे और इस और वो क्या बता रही है कि मेरा एक red color का house है और मेरे पास एक green green tree है और इस tree के नीचे जो है वो हमेशा अपना play खत्म करके उस tree की छाया में जाकर बैठ जाती है. okay, so now okay, so students, you will learn this poem with action as I teach you with action and you will recite this poem with rhythm. My house is red, a little house, a happy child I am. I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry. I have a tree, a green, green tree to shade me from the sun. And under it I often sit when all my play is done. When all my play is done. So students, you will all learn this poem. Now I am showing you your worksheet. What is there in your worksheet? Let's see. So students, as you can see, this is your homework worksheet. Okay, your topic is, first of all, you will write date इन द फर्स्ट लाइन. ठीक है, जब आप नोटबुक में वर्क करेंगे, होमवर्क करेंगे, तो यहाँ पर आप डेट लिखेंगे और डेट के साथ यहाँ पर आप लिखेंगे होमवर्क. ओके, होमवर्क. और उसके बाद आप लिखेंगे टॉपिक. टॉपिक में सबसे पहले आपको लिखना है यूनिट वन और टॉपिक. टॉपिक क्या है आपका? चैप्टर वन, अ हैप्पी चाइल्ड. ठीक है, चैप्टर का जो आपकी पोम है उसका नेम है हैप्पी चाइल्ड. अब इस पोम में सबसे पहले मैंने आपको एच ए आर टी हार्ड, डब्ल्यू ओ आर डी एस वर्ड्स, हार्ड वर्ड्स, मतलब जो इस पोम में जो हार्ड वर्ड्स आए हैं, डिफिकल्ट वर्ड्स हैं जिन्हें आपको लर्न करना है. ठीक है, कुछ मुश्किल शब्द हैं जिन्हें आपको लर्न करना है. फर्स्ट इज एच ए डबल पी वाई हैप्पी, H A P happy, C H I L D child, C H I L D child. Okay, H O U S E house, H O U S E house, L I double T L E little, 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 L I double T L E little. L A U G H, L A U G H laugh. H A R D hard, L Y L E hardly. S H A D E shade, S H A D E shade. O F T E N often, O F T E N often. Students, often, laugh, right? Then, little, these are some sight words. ठीक है, so इनकी जो है phonics आपको कुछ change लगेगी, इसलिए हम इन्हें sight words बोलते हैं. जैसे हम इसे read करते हैं वैसे ही हम इन्हें पढ़ते हैं. O F T E N often, right? So students, you will learn these hard words. Now, second is word meaning. Here are some words and I am giving you the meaning of that words. ठीक है, इन words के कुछ meanings हैं, मतलब इनका क्या मतलब है. You will learn these hard words and word meanings. Okay, H A double P Y happy. Happy means G L A D glad, glad, glad. Glad means happy or someone feels good. ठीक है, जब किसी को अच्छा लगता है, that means he is or she is glad or she is happy. Then W H O L E
होल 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 मीन्स एफ यू डबल एल F U L फुल फुल मीन्स भरा हुआ ठीक है फुल मीन्स होल डे हैप्पी होल डे मीन्स पूरा दिन राइट फुल देन H A R D L Y हार्डली H A R D हार्ड L Y ली हार्डली A L M O S T A L all M O mo S T st all most almost almost means बहुत कम almost means बहुत कम very rare ठीक है बहुत कम होना then often o f t e n often m a n y m a n y many t i m e s times times many times मतलब बहुत समय बहुत बहुत बार many times मतलब बहुत बार ठीक है s h a d e shade shade means out of direct sunlight o u t out o f off d i r e c t direct s u n sun l i g h t light out of direct sunlight or you can say shade ठीक आउट ऑफ डायरेक्ट सनलाइट मतलब धूप के सीधी धूप हम पे नहीं पड़ती है हम छाया में बैठ जाते हैं तो बोलते हैं आउट ऑफ डायरेक्ट सनलाइट ठीक है सो ये हो गया आपके मीनिंग वंस आई विल रिवाइज दिस हैप्पी ग्लैड होल फुल हार्डली ऑलमोस्ट ऑफन मैनी टाइम्स शेड आउट ऑफ डायरेक्ट सनलाइट ओके स्टूडेंट सो स्टूडेंट्स लर्न दिस पोम with actions and with your hard words and word meanings also and do this work in your English literature notebook with neat and clean handwriting okay till then stay home stay safe bye